हाय गाइस, दिस इज मोहसिन खान। वेलकम टू मोहसिन स्मार्ट यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आ गया हूँ। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि हम बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करते हुए काइनमास्टर में किस तरह से अपने ऑडियो को इको इफेक्ट दे सकते हैं, इसके बारे में बताने वाला हूँ। सो गाइस, हम जानते हैं कि काइनमास्टर में काफ़ी सारा फीचर दिए हुए हैं। सो गाइस, हम बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करते हुए किस तरह से काइनमास्टर में न्यू फीचर ऐड कर सकते हैं। सो गाइस, हम इसके बारे में आपको आगे बताने वाला हूँ। तो अगर आप एक यूट्यूबर या सिंगर हो तो ये वीडियो आप ज़रूर देखना, क्योंकि आपका ऑडियो क्वालिटी अच्छा होगा तो आपका वीडियो क्वालिटी भी अच्छे होंगे। सो गाइस, इससे क्या होगा, इससे आपका वीडियो का व्यूज ज़्यादा होगा, ऑडियंस रिटेंशन ज़्यादा होगा। सो गाइस, ये वीडियो आप स्किप कर मत देखना, पूरा देखना गाइस। सो गाइस, चलो शुरू करते हैं। सो गाइस, हम सबसे पहले काइनमास्टर पर जाएंगे। अगर आप बिना वाटरमार्क के काइनमास्टर डाउनलोड करना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वो वीडियो देख लीजिएगा। सो गाइस, इस पर हम टैप करेंगे, प्लस वाला आइकन पर टैप करने के बाद रेशियो सिलेक्ट कर लेंगे। देन गाइस, हम मीडिया पर जाएंगे। मीडिया पर जाने के बाद जो वीडियो हम इनपुट करना चाहते हैं उस पर टैप करेंगे। उस पर टैप करने के बाद वीडियो सिलेक्ट कर लेंगे। वीडियो सिलेक्ट करने के बाद गाइस, सो गाइस, हम इको इफेक्ट डालने से पहले ये जो ऑडियो का जो साउंड है वो आपको सुना देते हैं गाइस। हाय गाइस, दिस इज मोहसिन खान। वेलकम टू मोहसिन स्मार्ट यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आ गया हूँ। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि सो गाइस, आपने सुन लिया। इसके बाद हम इसके ऊपर इको इफेक्ट डालेंगे गाइस। तो गाइस, हम सबसे पहले वीडियो पर टैप करेंगे। वीडियो पर टैप करने के बाद इसको हम स्क्रॉल करके ऊपर उठाएंगे। देन गाइस, आपको नीचे दिख जाएगा एक्सट्रैक्ट ऑडियो, इसके ऊपर टैप करेंगे। इसके ऊपर टैप करने के बाद इस ऑडियो के ऊपर टैप करेंगे गाइस। देन आपको ऊपर में दिख जाएगा डुप्लीकेट 3 डॉट, इस पर जाकर हम डुप्लीकेट कॉपी कर लेंगे गाइस। देन हम इस वाला ऑडियो के ऊपर टैप करने के बाद हम इसका जो वॉल्यूम है, इस वॉल्यूम को 40% कर देंगे गाइस। ओके, 40% कर दिया। तो गाइस, इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो ऑडियो है इस ऑडियो को थोड़ा हम राइट में खींच लेंगे गाइस, और इसको भी थोड़ा राइट में खींच देंगे गाइस। हाँ, देन गाइस, हम इसको चला कर देखते हैं जो ऑडियो है वो इसमें इको इफेक्ट आया या नहीं आया। हाय गाइस, दिस इज मोहसिन खान। वेलकम टू मोहसिन स्मार्ट यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर। सो गाइस, हम थोड़ा और इसके ऊपर इस ऑडियो को थोड़ा यहाँ पर खींच देंगे। इसके बाद सुनते हैं गाइस। वेलकम टू मोहसिन स्मार्ट यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आ गया हूँ। इस वीडियो में आपको सो गाइस, कितने सुंदर लग रहा है यार आपका ये जो वीडियो का ऑडियो बेहतरीन हो चुके हैं, प्रोफेशनल लग रहा है। अगर आप वीडियो में इस टाइप से ऑडियो इफेक्ट डालोगे तो आपका वीडियो का ऑडियो बहुत ही अच्छा होगा गाइस। इससे आपका वीडियो जरूर रैंक करेगा। जो ऑडियंस आपको वीडियो देखेंगे वो फुल वॉच करेगा गाइस। सो गाइस, इस वीडियो से आपको कुछ भी जानकारी या अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करें। और हाँ, इस वीडियो में कुछ भी कमी है तो प्लीज़ कमेंट कर बताना। सो गाइस, इस वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करके इस चैनल के साथ जुड़े रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।